देशी भाई काम शाम कैसा है आजकल? काम शाम कैसा है? ठीक है ना? लोग तो कहते हैं काम शाम नहीं है। काम है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। आई एम असद दमाम, सऊदी अरब से। लेकिन आज हम मौजूद हैं अल खुबर शहर में, और दोस्तों आज हम बताएंगे आपको कि खुबर शहर में काम के हालात कैसे हैं। ये देख रहे हैं आप मशीन, ये मशीन आप देख रहे हैं दोस्तों और प्यारे भाइयों, अब मशीनों से काम यहाँ पर लिया जा रहा है। ये देखें रिंग कितना बनाकर रख दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखें रिंग पड़े हुए हैं, ये मशीन से बनाए हुए हैं। ये जो बढ़ने वाले हैं ये 8 मिली स्टील है, इसी के साथ अभी रिंग बनाएंगे, इसके बाकी अभी रहें बनाने वाले हैं। एक बच्चों के तो अभी खाना खाया, खाना थोड़ा लेट आया, सुबह कमती खाया था, सालन जल्दी ख़त्म, थोड़ा लेके आया ठेकेदार तो खाना ख़त्म, सालन ख़त्म हो गया, तो उसके बाद रोटी सुबह कमती खाई। आज दोपहर बहुत भूख लगी, तो मेरे को बहुत इधर गुस्सा आया कि यार ये काम अच्छा नहीं है ठेकेदार साहब, काम मुश्किल नहीं है, लेकिन खाना टाइम पर चाहिए, अच्छा चाहिए, सही चाहिए। ये नहीं खाना कमती हो यहाँ पर। हम सऊदी अरब में आए हैं खाना कमती खाने के लिए, पैसे तो कमा रहे हैं ठीक है, लेकिन वो बंदा नहीं चाहिए जो खाना हमें कमती दे। सही बात है, पैसा हर बंदा को दे रहा है यहाँ पर, पैसा ये नहीं कि पैसा नहीं मिलता। और साथ साथ आपको दोस्तों और प्यारे भाई यहाँ पर बताते चलूँ कि काम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत सारे लोग भी कहते हैं यार काम नहीं मिलता, काम है नहीं। और कुछ लोग तो कहते हैं यार ये सब झूठ है, ये वो मेरे नीचे कमेंट करते रहते हैं, लेकिन कचरा कमेंट करने वाले वो रिमूव हो जाते हैं, ये उनको नहीं पता शायद। लेकिन मैं आपको यहाँ पर लाइव दिखा रहा हूँ, हर दिन मैं एक नई कंस्ट्रक्शन साइट आपके साथ लाई कर आता हूँ, जो कि आज मौजूद हूँ अलखबर शहर में। तो यहाँ पर देख सकते हैं काम के हालात कैसे हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह यकीन करें कहता हूँ, अगर आप मेरी मुसलसल वीडियो देखते हैं तो आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा प्यारे भाइयों कि सऊदी अरब के अंदर यूँ मैं मतलब खुबर या दमाम इन शहरों में मतलब काम करता हूँ, तो यहाँ पर फ़ारग नहीं बैठता। कोई शायद ऐसा दिन होता है जब मैं फ़ारग बैठता हूँ, नहीं तो मैं मुसलसल काम पर जाता हूँ। क्यों मैं काम फ़ारग बैठूँ, क्या वजह क्या है? मैं काम करने नहीं आया प्रदेश के अंदर, मैं यहाँ पर काम करने के लिए आया हुआ हूँ, तो इसलिए मैं फ़ारग नहीं बैठता। उसके बाद मैं जुम्मे वाले दिन कहाँ जाए तो फिर मैं जुम्मे वाले दिन रेस्ट करता हूँ, वो भी मैंने 2 जुम्मे काम करने, क्योंकि मुझे खसारा हुआ है पाकिस्तान में। खसारा क्या हुआ है जी भाईजान, मेरे बकरा भाईजान जो मैंने 36,000 रुपया लिया था, 36,000 का लिया था, वो मेरा जी कसाईयों को मैंने दे दिया है जी 5,000 रुपये का बस। वो मेरे 31,000 का सारा हुआ है। मैंने 2 दिन जुमे के काम करूँगा तो इंशाल्लाह वो भी मेरे क्लियर हो जाएगा बस सब कुछ, वो भी मेरा जो ना खसारा पूरा हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ, जैसे भी मुझे अल्लाह ताला ने रखा है मैं उसमें बड़ा अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। और इमरान खान के जलसे की वजह से हमें एक तकलीफ़ थोड़ी हुई, लेकिन कोई मुश्किल नहीं है। इमरान खान जिंदाबाद, हम उसके सपोर्टर हैं, ओवरसीज़ हैं मैंने अभी ये देख सकते हैं सामने देशी भाई, ये भी इमरान खान का सपोर्टर है। देशी भाई आप इमरान खान का सपोर्टर है? इमरान खान का सपोर्टर है? देखा, देखो कल हम पाकिस्तानी, हाँ अच्छा आदमी है ना। कल दो, नहीं नहीं सही बात है, जो भी है हक बात साथ ठीक है। अमेरिकन का सपोर्ट करता है नवाज शरीफ। हाँ सही बात है, इमरान खान अच्छा आदमी है। हाँ बिल्कुल। कल 2 पाकिस्तानी दोस्त मिले जो जिनका तल्लक मुल्तान से था, यकीन जाने उन्होंने बड़े मोबाइल के पीछे इमरान खान की तस्वीरें लगाई हुई थी, क्या बात है यार। लेकिन इमरान खान के जलसे की वजह से हमें वो रोड बंद हो चुके हैं। चलो मेहरबानी गवर्नमेंट की कि उन्होंने खुद ही रोड बंद कर दिए। तो उसके बाद जो कि जनाब अभी सीमेंट मिलना बंद हो गया है जी, जो कि 1420 रुपये की बोरी सीमेंट की ले रहे थे, तो मिस्त्री लगे हुए थे। अभी हमें कल बताया गया कि दुकानदार के पास मौजूद था सीमेंट, तो उसने कहा जी हम 1500 रुपये का देंगे। हमने बोला मुश्किल नहीं है, ठीक है जी 1500 रुपये का ही दें, हमारी मजबूरी है, हमने लेना है। तो मेहरबानी इमरान खान की, उसने ये जलसा जारी रखा है, शायद कुछ ना कुछ कटी कटा निकलेगा ही। तो यहाँ पर आपको बता दें कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं यार, सच में हकीकत आपको बता रहे हैं, यहाँ पर लाइव दिखा रहे हैं। यहाँ पर माशाल्लाह बहुत काम है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। यहाँ पर सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं, ये देख सकते हैं, साथ ही कंस्ट्रक्शन साइड है यहाँ पर। ये भी तो आप कंस्ट्रक्शन साइड है, आप देख सकते हैं। यहाँ भी नई छत शुरू हुई है, अभी सुबह स्टील हमने ऊपर क्रेन के साथ उठवाया था। सुबह हमने क्रेन के साथ स्टील उठा लिया था। और अभी आज इस छत का जितना भी मतलब है ना वो रिंग है, वो आज बन जाएगा शाम तक। मैं रिंग बना रहा हूँ यहाँ पर,
وہ دیشی بھائی دوست اور ایک پاکستانی دوست مل کے رنگ کاٹ رہے ہیں. یہ والی لفٹ ہے جناب, یہ والی لفٹ ہے. تو دوستو امید کرتا ہوں یہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. کوئی بھی سوال ہے ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. آپ سعودی عربیہ آنا چاہتے ہیں, آپ کس شہر میں موجود ہیں سعودی عربیہ کے, آپ کون سا کام کرتے ہیں کون سا نہیں, تو ہمیں ضرور کمنٹ کر کے آپ بتا سکتے ہیں کون سا کام کے لیے کون سا ویزا بھی ہوتا ہے. ضرور ہم آپ کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے. تو دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لائیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہاں پر کام شام ماشاءاللہ. دیشی بھائی کام شام کیسا ہے آج کل, کام شام کیسا ہے, ٹھیک ہے نا. لوگ تو کہتے ہیں کام شام نہیں ہے, کام ہے. کام ہے الحمدللہ. کون سا آدمی والا کام ہے. ہاں. کام ہے. ہوں. ابھی 2-3 ماہ پہلے کام نہیں ابھی کام. کچھ لوگ کہتے ہیں یار فارغ بیٹھے ہیں, کیا وہ شاید کام کرتے نہیں ہیں سائڈ پر جا کر, اور پر کہتے ہیں کام نہیں ملتا کام نہیں ملتا. کام کرنے والے کو کام ملتا ہے, صحیح ہے. صحیح ہے. ملتے ہیں دوستوں ایک نیکسٹ ویڈیو میں. اگر آپ چینل پر نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. تب تک نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تب تک دیجیے اجازت, اللہ حافظ.